हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई, शौक में कुछ नहीं गया, शौक की ज़िंदगी गई। आज पाकिस्तान और इंडिया के मशहूर शायर जॉन एलिया का जन्मदिन है। आज से 94 साल कबल वो भारत के शहर अमरोहा में पैदा हुए। उनका जो अंदाज़ गुफ्तगू था वो बहुत ही मुनफरिद था, इसीलिए वो नौजवानों में बहुत ज़्यादा मकबूल है। वो काफ़ी इंटरेस्टिंग शायर है कि उसकी जो शायरी है वो मेरे ख्याल में बहुत आसान है, बहुत मतलब ऐसा फील होता है कि वो गुफ्तगू कर रहे हैं आपसे, और उसके अल्फाज का चुनाव बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, बहुत सलीस है उसका। जॉन एलिया साहब जो कि एक फ़लसफ़ी थे, मुझे भी फ़िलासफ़ी का बड़ा शौक़ था, तो इसी वजह से मैंने उसको अपना आइडियल माना। यही वजह है कि आपको मेरी पर्सनैलिटी में भी एक छोटा सा जॉन एलिया साहब नज़र आते होंगे। सैयद जॉन एलिया, जिनकी शायरी में फ़लसफ़ाना अंदाज़ और मोहब्बत की एक सिमत पाई जाती है। जॉन नौजवानों में सिर्फ इस मोहब्बत अंदाज में और फ़लसफ़ानी शायरी की वजह से मशहूर है। उनके अल्फाज स्पेशली हम जैसी यंग जनरेशन के लिए बिल्कुल सीधा तीर की तरह हैं। जॉन एलिया वो वाद शख्सियत मुझे नज़र आते हैं लाइक जिनकी शायरी अभी भी हमें देखने को मिलती है और हर जगह सुनने को मिल रही है, सोशल मीडिया के रील्स की शक्ल में लाइक, और जो भी लाइक मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ तो उनकी किताबें पढ़ते हुए मुझे नज़र आता है। जॉन एलिया जो थे बेसिकली, हम अगर देखा जाए ना, आजकल की यूथ वगैरह उनके शेर जो है पोइट्री वगैरह बहुत लाइक पसंद करती है, और उनके शेर भी अगर देखें तो वो बहुत डीप होते हैं। मतलब वो आपकी लाइक ऐसा लगता है कि किसी इंसान ने बहुत दिल से कहा है और बहुत दिल से लिखा है। वो जो ना आने वाला है ना, उससे हमको मतलब था, आने वालों से क्या मतलब, आते हैं तो आते होंगे। शर्म दहशत झिझक परेशानी, नाज से काम क्यों नहीं लेते, आप ये वो मगर ये सब क्या है, तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेते। कितने दिलकश हो तुम, कितना दिलजू हूँ मैं, क्या सितम है कि हम मर जाएंगे। आजिज़ी मिन्नत खुशामत इल्तिजा, और क्या क्या करूँ मर जाऊँ क्या। जॉन इस शेर में कह रहे हैं अपने महबूब से कि मैंने आपके लिए हर एफर्ट कर ली है, इसके अलावा अगर कोई एफर्ट बचती है तो बस मेरे लिए मरना ही बचता है। मुझसे मिलने को आप आए हैं, बैठिए मैं बुला के लाता हूँ। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें, मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं। गुमान है तेरे लौट आने का, देख कितना बदगुमान हूँ मैं।